So first one, first question number five, first equation is hydrogen gas combined with nitrogen to form ammonia. So how we can write this? Hydrogen gas is N2. Combine both of these combine to form ammonia. So means आपको एक skeletal equation खुद ही बनानी है बेटा. Hydrogen nitrogen combine हो रहे product बन रहा है ammonia. Ammonia gas is formula NH3. Okay. Now you need to balance this equation. So balancing के लिए आपको क्या करना है? Two elements you have just. So nitrogen. Here left hand side, right hand side. Nitrogen 2, right hand side it is 1. So इसको multiply से और ये. Yes. Who's talking? Ma'am, your voice is cracking too much. Beta, some internet issues are there. That's why I was unable to join earlier as well. Nothing is audible. Ma'am, it's audible. Okay, beta. Try to understand if it is audible. Otherwise, I'm writing also equations. You can see. Multiply this right hand side with 2. So if we multiply this right hand side with 2, we have 2 ammonia. Okay, but after multiplying it, we have 2 nitrogen, and here also we have 2 nitrogen atoms. Now hydrogen here 2. After multiplication, what you need to write? 2 multiplied by 3. Now we have 6 hydrogen atoms are on right hand side, but on left hand side we have just 2. Then multiply it with 3. Just write 3 here. N2 plus 3H2 giving 2NH3. This is skeletal equation which was unbalanced, and the next one is now balanced equation. Okay, the next second equation is hydrogen sulfide gas burns in air to give water and sulfur dioxide. Hydrogen sulfide gas burns in oxygen or air, burns in air likha hota hai beta, aapne usko oxygen hi likhna hai, to give water and sulfur dioxide. Sulfur dioxide is SO2, water is H2O. Yeah, I ask you to mention state. Koi baat nahi, usme to teenon gases hi hai beta, nitrogen, hydrogen, ammonia, both are all are gases. Here H2S is a gas, oxygen is a gas, water is a liquid, sulfur dioxide a gas. यहाँ पर आप water को भी vapor form में release होता है, अगर हम burn कर रहे हैं तो you can also mention here in the form of gas as well. Okay? So H2S plus O2 giving H2O plus SO2. Now how to balance? First you need to check which elements are there. Hydrogen, sulfur, oxygen. 3 elements are there. First we'll balance sulfur, then hydrogen, then oxygen. Left hand side, right hand side. Sulfur, left hand side 1, right hand side 1. Right now it is balanced. Hydrogen, 2 here, 2 here. Okay, ye bhi balanced. Now see oxygen, 1, 2 atoms of oxygen are there, 1 and 2. 3 total oxygen atom. Important thing is that you need to check for all these species. Jitne bhi oxygen hai, yahan pe 2 hai and 2 plus 1. Alag alag elements mein jo oxygen hai, wo apne plus karne. So 2 plus 1, 3. Here we have 3 oxygen atom. Okay? So 3 or 2 ko ab apne is tarah se balance karna hai. So एक चीज याद रखो बेटा, अगर ऑड नंबर में ऑक्सीजन होते हैं ना, या कोई भी एलिमेंट अगर ऑड नंबर में प्रेजेंट है, तो उसको थोड़ा सा पहले इवन अगर बना दोगे तो इजी हो जाएगा आपके लिए बैलेंस करना. क्लियर? तो हियर व्हाट वी नीड टू डू, दिस H2O को अगर हम डबल कर देंगे तो वी विल बी हैविंग 2 प्लस 2 4 ऑक्सीजन एटम, एंड नाउ दिस ऑक्सीजन वी कैन राइट एज 2. ठीक है, ये आपको अलग से नीचे लिख के बैलेंस करनी, मैं यहीं पर दिखा दूं आपको करके. So 2 plus 2, 4, 2 plus 2, 4. But as we have changed this hydrogen, मतलब water को हमने twice किया था, तो हमारे hydrogen भी यहाँ पे 4 हो गए.
तो उसके लिए आपको इसको भी ट्वाइस करना पड़ेगा. नाउ इफ वी मेक इट ट्वाइस देन अगेन सल्फर आइटम इज चेंज, तो इसको भी ट्वाइस करो, तब आपके टोटल ऑक्सीजन फिर से चेंज हो गए हैं, टू टू टू, टोटल सिक्स ऑक्सीजन हो गए आपके पास, तो इसको आपको थ्राइस करना. तो दिस इज हाउ दिस इक्वेशन इज बैलेंस्ड. एक्चुअली टेबल में आप हर बार उसमें चेंजेस करने मुश्किल होते हैं, तो टेबल इज जस्ट अ हिंट, इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू मेक दिस टेबल अगेन एंड अगेन. ओके, आपको सिर्फ एक आइडिया है ये टेबल की हमने बैलेंसिंग करनी कैसे, अदरवाइज इट्स नॉट नेसेसरी टू फॉर्म दिस टेबल इन नोटबुक्स. यू कैन डायरेक्टली बैलेंस इक्वेशन बाय पुटिंग एनी नंबर व्हिच यू फाइंड इज लाइक हिट एंड ट्रायल मेथड, हम इसको इसीलिए कहते हैं कि आपने कोई भी नंबर यूज कर, बस वो नंबर जो है, जैसे सपोज आपने इसको बैलेंस किया, तो एक ऐसा नंबर आप ये चेक कर लो कि इक्वेशन जो है उससे और सिंपलीफाइड नंबर में तो नहीं बैलेंस हो सकती. जैसे अगर सपोज कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसको ऐसे बैलेंस कर लेते हैं, 4H2S plus 6O2 giving 4H2O plus 4SO2. मतलब समटाइम यू कैन बैलेंस की उस टाइम पे आपको एकदम से माइंड में आया किसी बड़े नंबर से आपने बैलेंस कर दिया, तब देखो अब ये 2 से डिवाइजिबल है सारे नंबर. तो आपको इक्वेशन बैलेंसिंग उस तरह से करनी है जो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो, मतलब आप उसका और फर्दर सिंपलीफाई ना कर पाओ होल नंबर में, मतलब एक सिंपल होल नंबर रेशियो में ये बैलेंस होनी चाहिए. तो दिस इज योर इक्वेशन एंड यू कैन डू इट इन दिस वे. नेक्स्ट थर्ड एग्जाम्पल, थर्ड वन इज बेरियम क्लोराइड रिएक्ट्स विद एल्यूमिनियम सल्फेट. बेरियम क्लोराइड, बेरियम बैलेंसिंग, इसको अगर आपने फॉर्मूला बनाना, बेरियम बैलेंसिंग टू क्लोरीन वन टू फॉर्म द फॉर्मूला, इट विल बी BaCl2 प्लस एल्यूमिनियम सल्फेट. एल्यूमिनियम एंड बैलेंसिंग 3, sulfate has valency 2. If you crisscross it, formula will be Al2SO4 thrice. So this is the formula of this. So aluminium sulfate combines with barium chloride to form barium sulfate plus aluminium chloride. This equation you need to balance. Okay? Here in this equation, barium sulfate is actually a precipitate. So you can put this downward arrow as well. AlCl or this solution is in aqueous form. This is also in aqueous form. Okay, now we need to balance this equation. So barium, aluminium, sulfate, I am using as a whole because I told you अगर कोई polyatomic ion है तो आप उस polyatomic ion के लिए पूरा का पूरा consider कर सकते हो, अगर वो break नहीं हो रहा further तो ये भी SO4 है, वहाँ पे भी SO4 है, तो don't use separate atoms, directly put sulfate और एक बचा आपके पास chlorine. तो four things you need to balance: barium, left hand side it is one, राइट हैंड साइड इट इज ऑल्सो वन. राइट नाउ इट इज बैलेंस, पर जरूरी नहीं है कि अभी बैलेंस है, बाद में चेंज नहीं हो सकता. जब आप नंबर्स लगाते हो तो समटाइम्स दीज थिंग्स चेंज. सो नेक्स्ट इज एल्यूमिनियम, हियर इट इज टू, हियर इट इज वन, राइट हैंड साइड पे वन है, तो हाउ विल चेंज इट, बाय मल्टीप्लाइंग इट विद टू. So you just put 2 here. Okay. Now aluminium chloride is 2. Here also Al is 2. Apply your equation. Next is sulfate ion. Sulfate ion, beta, dekho. Sulfate. So sulfate ions are 3 here. So SO4 3 le liya humne. बेरियम सल्फेट में सल्फेट एक ही बार है, तो हियर इट इज 1, तो यू नीड टू मल्टीप्लाई इट विद 3, पुट 3. आपने दोबारा से नीचे लिख के करना है, अगेन आई एम टेलिंग यू नो नीड टू राइट इन द सेम अनबैलेंस्ड, एक बार लिखनी है स्केलेटल इक्वेशन देन राइट द बैलेंस इक्वेशन. 3 बेरियम सल्फेट हो गया. नेक्स्ट क्लोरीन, क्लोरीन हियर इट इज 2 एंड देयर इट इज 3 टू द 6. ओके,
वहां पर सिक्स, अब देखो सिक्स कैसे आया, थ्री क्लोरीन एटम्स आर देयर, टू से मल्टीप्लाई आपने एल्यूमिनियम को किया था तो, बट आपको पूरा कंपाउंड को ट्वाइस हो गया, तो ट्वाइस हुआ तो टोटल यू हैव सिक्स क्लोरीन एटम्स, तो सिक्स क्लोरीन एटम्स आर ऑन राइट हैंड साइड, बट ऑन लेफ्ट हैंड साइड वी हैव जस्ट टू, तो आपने उसको लेफ्ट हैंड साइड को थ्री से मल्टीप्लाई करना है, यू विल बी हैविंग थ्री बेरियम क्लोराइड प्लस एल्यूमिनियम सल्फेट, थ्री बेरियम सल्फेट प्लस टू एल्यूमिनियम क्लोराइड, एंड नाउ इफ यू चेक बेरियम अगेन थ्री एंड थ्री सेम हो गया, दोनों तरफ आपने थ्री से इसको मल्टीप्लाई कर दिया हुआ है, वो किया इसलिए हमने बाकी चीजों को बैलेंस करने के लिए किया था, बट अपने आप बैलेंस हो गया, क्लियर? तो इन दिस वे यू नीड टू चेक ईच एंड एवरी एटम, बट इफ सम पॉलीएटॉमिक आयंस SO4 CO3 इस तरह के आयंस अगर इक्वेशन में है एंड दे आर सेम ऑन बोथ साइड, यहाँ पे भी सल्फेट है वहां भी सल्फेट है, अगर ये सेम नहीं रहता मींस इन सम रिएक्शंस इट गेट डीकम्पोज टू गिव अनदर एटम्स, तो इन दैट केस यू विल नॉट डू इन दिस केस, आप फिर सल्फर और ऑक्सीजन को अलग अलग बैलेंस करोगे, बट राइट नाउ वी कैन यूज सेम, बट आप सल्फर ऑक्सीजन अलग अलग लेके भी कर सकते हो, सेम आंसर विल बी देयर, नो प्रॉब्लम, ओके? नेक्स्ट इक्वेशन इज, एक्सक्यूज मी मैम, यस मैम, हाउ डिड यू बैलेंस द बेरियम फर्स्ट, पहले आपने, पहले तो बैलेंस किया ही नहीं ना हमने, पहले दोनों साइड वन ही था, वो अपने आप ही बैलेंस हो गया जब हमने क्लोरीन को वहां पे सिक्स किया था ना, तो क्लोरीन इधर फिर हमने क्लोरीन सिक्स करने के लिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया, तो ये अपने आप क्लोरीन को सिक्स हो गया, बट साथ साथ बेरियम थ्री हो गया, और इधर हमने सल्फेट को बैलेंस करने के लिए इधर थ्री लगाया था, तो अपने आप फाइनली थ्री थ्री से बैलेंस हो गई, ये मैंने मल्टीप्लाई किए नहीं थे, जस्ट मैंने आपको दिखाया है कि अब दोनों जगह सेम है, नाउ यू हैव थ्री बेरियम एटम ऑन बोथ साइड्स, पहले नहीं किया मैंने ये थ्री, पहले तो एक ही था, मैंने पहले वन ही लिखा हुआ था ना, ओके ओके मैम, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पोटेशियम रिएक्ट्स विद वाटर टू गिव पोटेशियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस, पोटेशियम रिएक्ट्स विद वाटर टू फॉर्म पोटेशियम हाइड्रोक्साइड प्लस वाटर, सॉरी हाइड्रोजन गैस, अब आपको इस क्वेश्चन में सबसे पहले अगर सपोज हमें फिजिकल स्टेट मेंशन करनी है, ऑलवेज रिमेम्बर मेटल्स को एक तो लिखना सिर्फ सिंबल में, पोटेशियम इज अ मेटल व्हिच इज रिप्रेजेंटेड बाय इट्स सिंबल के, पुट एस हियर बिकॉज मेटल्स आर ऑलवेज इन सॉलिड फॉर्म, अगर मर्करी है कहीं पे लिखा हुआ तो मर्करी को आपको लिक्विड लिखना है, अदरवाइज यू नीड टू राइट एस फॉर मेटल्स, वॉटर इज ऑल्सो अ लिक्विड, KOH, अब क्योंकि वाटर मीडियम हमने प्रोवाइड किया हुआ तो जो सॉल्ट बनेंगे या कोई भी कंपाउंड बनेगा वो जनरली एक्वस फॉर्म में होगा, तो इट विल बी एक्वस, हाइड्रोजन गैस इज प्रोड्यूस्ड, तो प्रोड्यूस्ड हुई भी गैसेस को हम अपवर्ड एरो भी दे सकते हैं या फिर जी भी लिख सकते हो आप इस फॉर्मेट में, जी मतलब पैरेंथेसिस के अंदर जी भी मेंशन कर सकते हो, क्लियर? बोथ वेज इट इज करेक्ट, इधर अपवर्ड एरो और जी, so this is how we have mentioned state symbols, state symbols हमने mention कर दिए, next thing is to balance it, now we have different elements K, H and O, three types of elements we have, number of atoms on left hand side and right hand side we need to check, so K left hand side is only one, as we have written just K one only, here also it is one, so both side we have one potassium atom, same, no need to balance it, hydrogen here it is two, it is written H2O, two hydrogen atoms here, two hydrogen atoms are there in this gas and one hydrogen atom in their KOH, so you have three, ab again aapko three or two mein thoda sa ye odd even ka jo chakkar hota hai na, to aap is even वाली odd वाली साइड को even में कन्वर्ट करोगे पहले, तो KOH को कर दो twice, always remember that अगर कहीं पर इस तरह की कंडीशन है कि अलग अलग एटम्स हैं और उनका सम odd आ रहा है तो उस सम को even बनाने के लिए आप जो एटम पहले odd वाला है उसको even में कन्वर्ट कर दो, तो राइट टू हियर, तो टू KOH प्लस टू हाइड्रोजन, आपके पास टोटल हाइड्रोजन एटम्स अब हो गए हमारे पास
क्लियर. नाउ फोर हो गया तो इसको आपने क्यों करना है, टू प्लस टू फोर एंड फोर. तो इसको हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया था हाइड्रोजन को भी, तो ये हमारे पास हो गए फोर. नाउ वी चेक फॉर ऑक्सीजन. ऑक्सीजन हियर इट इज टू एंड देयर इट इज ऑल्सो टू. तो ये बैलेंस है, ये बैलेंस है. अब पोटेशियम दोबारा चेक कर लो. यहाँ पे पोटेशियम में KOH लगाने के बाद ये टू बन के, मतलब पूरे KOH को ट्वाइस करने के बाद टू हो गया. तब इसको भी आपको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. तो यू विल राइट तो प्लस टू एच टू गिविंग टू के ओ एच प्लस एच टू. एनी डाउट? सबसे प्रॉब्लम आती है ऑड इवन वाले नंबर्स की. इफ टू डिफरेंट places at two different places you have same type of atoms and their sum is odd, to sum ko even banaoge, pehle odd wale ko even karke uske baad usko total kis taraf bana do jitne wo hain, aur inko odd even karne ke chakkar mein baaki atoms jo change kiye hain that you need to balance it. Clear? So balancing means each and every atom should be in same number, equal number on both sides of the equation. नेक्स्ट है बैलेंस द फॉलोइंग केमिकल इक्वेशंस. यहां पर आपको फॉर्मूले तो गिवन ही है, जस्ट आई एम राइटिंग दी बैलेंस वन. HNO3 प्लस HNO3 इज नाइट्रिक एसिड प्लस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड गिविंग कैल्शियम नाइट्रेट प्लस वाटर. This is the equation. Here, nitric acid, if you want to mention state symbols, aqueous lena hai, calcium hydroxide bhi aqueous hai, calcium nitrate aqueous, water in liquid state. Okay, next is this elements we need to check calcium. मेटल एक ही है, सबसे पहले मेटल है. उसके बाद बेटा आपके पास ऑप्शन है, आप नाइट्रोजन अलग भी लग सकते हो और नाइट्रेट को एक साथ भी कर सकते हो. हियर आई एम यूजिंग द नाइट्रेट फॉर्म, नाइट्रेट एंड हाइड्रोक्साइड. अब देखो इस तरफ OH है बट इस तरफ OH फॉर्म में नहीं है, तो यू कैन नॉट यूज हाइड्रोक्साइड इन दिस फॉर्मेट. ठीक है, नाइट्रेट मैंने इसलिए देख लिया क्योंकि नाइट्रेट यहाँ पर भी NO3 था, यहाँ पर भी NO3 था. अगर आप अलग अलग करोगे तब भी सही है, नो प्रॉब्लम विल बी देयर. बट इफ नाइट्रेट आयंस आर और एनी पॉलीएटॉमिक आयन इज प्रेजेंट इन बोथ ऑफ द साइड्स, देन यू कैन डायरेक्टली बैलेंस इट. ओके, उसके बाद O और H को हम अलग अलग कर लेंगे. हाइड्रोजन वहां OH मत लिखना बिकॉज OH इज देयर बट इट इज एबसेंट देयर. आप इसको भी नाइट्रोजन अलग कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, बट इट विल बी बेटर इफ यू डू इन दिस वे. तो आपको ज्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी. कैल्शियम वन ईयर सेम. नाइट्रेट आयन वन इन दिस साइड टू इन दैट साइड. तब वहां टू है, देन पुट टू हियर. साथ ही इसको हमने भी टू कर दिया. अब इसको टू करने के बाद अब अपन हाइड्रोजन चेक करते हैं. वी हैव टू हाइड्रोजन एटम्स हियर, टू हाइड्रोजन एटम. आपको OH वाले टू भी उठाने हैं. ये OH कोई अलग एलिमेंट नहीं है, दिस इज हाइड्रोक्साइड आयन. आयन में ऑक्सीजन भी है, हाइड्रोजन भी है, और इसके बाहर ये जो टू है दैट इज सेम फॉर बोथ. दिस टू इज एप्लीकेबल ऑन हाइड्रोजन एज वेल एज ऑन ऑक्सीजन. टू हाइड्रोजन एटम्स प्लस टू हाइड्रोजन एटम्स, यू हैव फोर हाइड्रोजन एटम्स ऑन लेफ्ट हैंड साइड. राइट हैंड साइड वी हैव जस्ट टू हाइड्रोजन एटम्स. व्हाट विल डू, इसको फोर बनाना है, टू से मल्टीप्लाई करो, पुट टू ओवर हियर. ओके, नाउ हाइड्रोजन इज बैलेंस. नाउ गो फॉर ऑक्सीजन. ऑक्सीजन यू हैव जस्ट टू हियर. आई एम नॉट काउंटिंग दीज ऑक्सीजंस बिकॉज दीज टू नाइट्रेट आयंस वी हैव ऑलरेडी बैलेंस्ड. अगर आप अलग ऑक्सीजन को कर रहे हो तो आपको वो टोटल ऑक्सीजन करने पड़ेंगे. देख लो, कैल्शियम कैल्शियम ओके था. Now we have taken nitrogen. So nitrogen, here it is one, there it is N2, na? So you
यू नीड टू राइट टू नाइट्रोजन हेयर, उसको टू करने के लिए आपको इसको पूरे को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. यू विल पुट टू फॉर नाइट्रिक एसिड देन हाइड्रोजन. अब हाइड्रोजन आपको टू प्लस टू फोर एंड हेयर यू हैव ओनली टू, तो अगेन यहाँ पे भी आपको टू से मल्टीप्लाई, सेम थिंग, ज्यादा डिफरेंट नहीं आएगा उसमें. अब ऑक्सीजन आपको बस थोड़ा सा टोटल में ध्यान रखना है क्योंकि हमने नाइट्रेट नहीं कंसिडर किया, तो आप ये वाले ऑक्सीजन भी उठाओगे. टू थ्री जा सिक्स, थ्री पर नाइट्रेट एंड थ्री ऑक्सीजन एटम्स आर देयर एंड व्हेन वी हैव मल्टीप्लाइड दिस विद टू, तो थ्री टू जा सिक्स नाइट्रोजन, सिक्स ऑक्सीजन हियर, टू ऑक्सीजन हियर, तो टोटल वी हैव एट ऑक्सीजन एटम्स एंड हियर थ्री टू जा, ये भी मल्टीप्लीकेशन में आते हैं जब ब्रैकेट के बाहर नंबर होता है. थ्री टू जा सिक्स प्लस, ये वाले प्लस में आएंगे. अलग अलग मॉलिक्यूल के एटम्स को हम ऐड करते हैं बट सेम मॉलिक्यूल अगर ब्रैकेट के बाहर नंबर है या यहाँ पे कोई भी नंबर है उसको मल्टीप्लाई करना, ये चीज याद रखो क्योंकि ये टोटल नंबर ऑफ एटम्स ही बच्चे बहुत रॉन्ग काउंट करते हैं. थ्री ऑक्सीजन और थ्री को ट्वाइस किया तो थ्री टू जा सिक्स, टू ऑक्सीजन एटम्स ऑफ वॉटर, बिकॉज टू मॉलिक्यूल्स ऑफ वॉटर विल हैव टू ऑक्सीजन एटम, एक वॉटर मॉलिक्यूल में एक होता है ना, तो टू वॉटर मॉलिक्यूल विल हैव टू, तो टू प्लस सिक्स एट एंड बोथ ऑफ द साइड्स वी हैव एट, तो इन बोथ ऑफ द वेज यू कैन बैलेंस इट. मैंने प्रीवियसली इसको बैलेंस किया था नाइट्रेट आयन, बिकॉज दोनों जगह पे था इसलिए नाइट्रेट लेके कर दिया. बट इफ इट इज अब OH आयन इसी जगह पे है, वहां पे नहीं है OH, वहां वो टूट के वॉटर में अलग फॉर्म में चला गया, तो आपको उसको इस फॉर्मेट में नहीं करना. क्लियर? ऑलवेज रिमेंबर दिस. अदरवाइज इफ यू हैव सम डाउट इन सॉल्विंग पॉलीएटॉमिक आयंस, तो आप उसके अलग अलग एटम्स को कंसिडर कर लो, बोथ वेज इट विल बी करेक्ट. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट इक्वेशन इज NaOH प्लस सल्फ्यूरिक एसिड. Giving sodium sulfate plus water. This is your equation, and you need to balance it. If you want to mention state symbols, always remember bases and acids. Both are in aqueous form. ये कभी भी dry form में use नहीं होती. Sodium hydroxide इसको aqueous form में ही लेना पड़ता है. तो aqueous sodium sulfate is also aqueous water vapor. ओके, तो दिस इज हाउ यू कैन मेंशन स्टेट सिंबल्स. ये होते हैं स्टेट सिंबल्स लिखना. इफ द क्वेश्चन इज गिवन इन द फॉर्म दैट बैलेंस द गिवन इक्वेशन राइटिंग स्टेट सिंबल्स, तो यू नीड टू मेंशन दीज स्टेट सिंबल्स एज वेल. ओके, आफ्टर दैट बैलेंस इट. सोडियम मेटल, स्टार्टिंग विद मेटल्स फर्स्ट फॉलोड बाय नॉन मेटल्स, सल्फर, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन. Here also if you find sulfate ion is present in that format, तो sulfate ion को आप अलग से भी कर सकते हो, but because this OH is not remained as such, तो O और H अलग अलग करने, आप sulfur को अकेला भी कर सकते हो, it's your wish. Okay, sodium one on left hand side, right hand side the number of sodium atoms are two, so here what we need to do, two NaOH plus, next you have taken sulfate ion, here it is one, here it is also one, complete, no need to balance. Then move for hydrogen, hydrogen here it is two plus one, skip nahi karne koi bhi hydrogen atom, two plus one total three and here we have two. So what we need to do, anyone who may tell, what we do now, जिस तरह पे odd है बेटा hydrogen, sorry we have changed it up to two ना, तो it will be two plus two four हो जाएगा. हाँ number नहीं है लिखे, that's why I forgot. If we check now, you need to check this equation. जो आप साथ साथ balance करते जा रहे हो, उसको check करो. Now you have two hydrogen here, two hydrogen here. Total hydrogen atoms are four. And in right hand side you have only two hydrogen atoms. So put two here, your hydrogen will be balanced. हो गया यहाँ पे balance hydrogen. अब oxygen balance करना है. Oxygen
बिकॉज सल्फेट आयन हम कर चुके हैं अलग से, कंफ्यूज मत हो जाना, अगर आप सल्फेट को यूज कर रहे हो तो ये सल्फेट वाले ऑक्सीजन मत काउंट करना, ओनली काउंट दिस ऑक्सीजन 2O एंड हियर इट इज 2, तो बोथ साइड बैलेंस, तो दिस इज योर बैलेंस्ड इक्वेशन, 2NaOH प्लस सल्फ्यूरिक एसिड गिविंग सोडियम सल्फेट प्लस 2H2, एक टू यहाँ आएगा एक टू वहां. Any doubt, if anyone is having, let me know. Next is NaCl plus silver nitrate giving AgCl plus NaNO3. This equation is already balanced, but as we discuss nahi kar rahe, isme sare atoms same hai, as you can see. Agar koi aisi equation aati hai, to answer aapne likhna hai, already balanced. Next, BaCl2 plus sulfuric acid. Excuse me, ma'am. Yes. जो इक्वेशंस वी हैव डन की जिसमें और नंबर ऑफ एटम्स आर देयर, तो उसमें हम जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो उसके जो जैसे ऑड जो है, जैसे वन रिएक्ट, जैसे प्रोडक्ट्स में वन और टू है हाइड्रोजन के एटम्स. हाँ जी. जैसे एक इंडेक्स क्वेश्चन में इक्वेशन भी थी, सोडियम प्लस वाटर गिव्स राइज टू सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन. हाँ जी. तो इसमें जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो NaOH प्लस H2 है, तो उसमें हम 2 को मतलब NaOH से मतलब NaOH को ट्वाइस कर दो, सबसे पहले ऑड वाले को इवन बना. ओके. ठीक है, अगर इवन वाले को बढ़ाते जाओगे तो वो ऑड तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, क्योंकि आप जनरली होल नंबर यूज करते हो बैलेंसिंग में, फ्रैक्शंस नहीं यूज करते हो. ठीक है. ओके द्रिक, it will be better if you go odd first, odd वाले को even बना के फिर करोगे तो problem नहीं आएगी. अगर even कोई number बढ़ाते जाओगे तो odd तो odd ही रहेगा, फिर भी वो problem create करेगा. Clear? Next equation BaCl2 plus H2SO4 giving BaSO4 plus HCl. ये equation I think अभी ऊपर भी थी, same barium. हाँ जी बेटा. Aluminium के साथ थी, चलो ये भी कर लो. Plus, what is this? H2SO4 giving BaSO4 plus HCl. Okay, in this equation, beta, barium chloride will be aqueous, sulfuric acid is also aqueous, barium sulfate is a precipitate, hydrochloric acid is in aqueous form. Okay, so this is the state symbol for this. अदरवाइज आपको ना ऐसे क्वेश्चंस में जब नहीं लिखा हुआ स्टेट सिंबल तो करने की जरूरत नहीं, जस्ट मैं आपकी नॉलेज के लिए आपको साथ साथ बता रही हूँ. तो हियर इट इज बेरियम, लेफ्ट हैंड साइड वन, राइट हैंड साइड इज आल्सो वन, सो नो नीड टू बैलेंस दिस टाइम. देन आई एम टेकिंग सल्फेट अगेन, सल्फेट आयन हियर वन, देयर इज आल्सो वन, सो बोथ आर बैलेंस्ड. देन क्लोराइड आयन Cl, हियर इट इज 2, there it is 1. What we need to do? Change 1 into 2. Jahan wo 1 hai usko twice kar do. You will be having 2HCl. Multiply kar diya humne usko 2 se. Now we'll go for hydrogen at last. Hydrogen aur oxygen ko last mein liya karo. Maine aapko baar baar bataya. Kyunki ye aise elements hain jo ek se zyada places par aate hain aur aapko fir kai jagah se uthane padte hain unke numbers. So it's better if you go to balance them last. इन थर्ड पार्ट ऑल आर इक्वल. हाँ देवीशी बेटा, थर्ड इक्वेशन जो है दैट इज ऑलरेडी बैलेंस्ड, तो आपको मैंने बताया उसके लिए यही लिखना है, इट इज ऑलरेडी बैलेंस्ड, दैट इज व्हाई आई डिडंट डिस्कस, बट मैंने ये तो बोला पार्ट इज ऑलरेडी बैलेंस्ड. हाइड्रोजन मेंबर सभी एक्वस फॉर्म में है. अच्छा, एक्वस यू आर आस्किंग, लेट मी चेक व्हिच इक्वेशन. NaCl एक्वस, सिल्वर नाइट्रेट एक्वस, AgCl इज अ प्रेसिपिटेट, सिल्वर क्लोराइड जो है वो एक इनसॉल्युबल सॉल्ट है, तो वो व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है. AgCl इज अ प्रेसिपिटेट एंड सोडियम नाइट्रेट NaNO3 इज एक्वस. हाइड्रोजन यहाँ पर आपका 2 है, वहां पे अपने आप 2 हो गया. देखो बेटा, हमने ये 2HCl किया था, तो सिर्फ आपको एक वो 2HCl करना है, बाकी सारी इक्वेशन बैलेंस हो जाती है. तो इट्स बेटर, थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आएगी स्टार्टिंग में, अगर आप ये तोड़ दोगे ना सल्फर ऑक्सीजन यहाँ पे भी तोड़ दोगे तो थोड़ा और डिफिकल्टी लेवल चला जाएगा. इसलिए आपको मैं बता रही हूँ
whenever your equation have polyatomic ions both of the sides, always balance them in that form only. It will be better for you. Otherwise, उसमें दो तरह के atoms हैं. That तो it's there. But actually, ये method हमें bind नहीं, मतलब we are not bound to use each and every atom singly. This method is giving a freedom of hit and trial. Hit and trial का मतलब है कि आप अपनी तरफ से कुछ भी try कर सकते हो. Balance होनी चाहिए बस आपकी equation. And that ratio of atoms must be simplest. मतलब आप जब balancing कर रहे हो, पूरी balance करके एक बार देखो जो numbers आपने use किए हैं, इन numbers को और simplify तो नहीं आप कर पा रहे हो, तो फिर आप किसी एक common number से उसको divide कर सकते हो easily. अगर आपने कहीं बड़े large numbers use किए, otherwise use small numbers, 2, 3, इन्हीं को use करके balance करो. अब अगर 2 or 3 से नहीं कर पाते हो, उस केस में आपको फिर 4, 5, 6 भी use करना पड़ सकता है, that doesn't matter. बट बहुत ज्यादा डिफिकल्ट बैलेंसिंग आपको हम अभी 10th लेवल पे नहीं देंगे. ठीक है, नेक्स्ट इक्वेशन इज बैलेंस केमिकल इक्वेशंस. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड. गैस गिविंग कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वॉटर. Calcium hydroxide is actually in aqueous form. Carbon dioxide is a gas. Calcium carbonate is insoluble salt. So, wo precipitate out ho jata hai. Water is a liquid. If it is asked to mention, तो अगर बेटा ऐसे questions आते हैं ना, आप लोगों को cram नहीं करना है कि कौन सी चीज aqueous है, कौन सी कुछ. आपको statement में ही लिखा हुआ मिलेगा कि when carbon dioxide gas is passed through aqueous solution of this is actually commonly called as slaked lime. Aqueous solution of calcium hydroxide में अगर हम carbon dioxide gas pass करते हैं, तो a solid calcium carbonate is formed with water. ठीक है, तो water तो liquid ही होता है हमेशा. Calcium carbonate solid अगर लिखा हुआ है, उसको precipitate out कर दो, या S भी लिख सकते हो bracket में, कोई problem नहीं. Carbon dioxide gas, calcium hydroxide, aqueous. No need to cram. Physical states will be given in the form of statement in the question. Okay? So no need to mention them. So this is the equation. After that you need to balance it. Calcium 1, 1. Balance already. Carbon dioxide. अब देखो बेटा यहाँ पर इस तरफ OH आयन है but वहां नहीं है, तो इसको OH को इकट्ठा balance मत करना. कार्बन डाइऑक्साइड में आपको CO2 है बट इधर कार्बोनेट आयन है, तो दोनों जगह सेम नहीं मिल रहे ना आपको, तो आपको अलग अलग एटम्स यूज करने हैं. कार्बन, देन ओवर हाइड्रोजन एंड देन ऑक्सीजन. फोर एलिमेंट्स आर देयर, CaOH एंड कार्बन. तो फोर एलिमेंट्स में से H एंड O को सबसे लास्ट में रखो, और बाकी एलिमेंट्स में से मेटल्स पहले लिख लो, नॉन मेटल्स बाद. क्लियर?